हेलो दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हो आप? तो उम्मीद करता हूँ आप लोग खैरियत से। सो ये यूट्यूब की दुनिया में मेरा पहला कदम है। अगर आपको कुछ सीखने को मिले तो मुझे लाइक फॉलो ज़रूर करना। सो ये पहला वीडियो है, इसमें आपको हम चाक पत्ती लगाना और कप लगाना सिखाएंगे। सो अगर आप कुछ सीखें तो एक लाइक ज़रूर करना। सो चलिए लगाते हैं। पहले ये है पहले चाक पत्ती। सो हम आपको बताते जाएंगे, आप सीखें। इसके बाद हम कफ लगाना सिखाएंगे आपको। सो ध्यान से देखें और कुछ सीखने को मिले तो इसे एक लाइक दबा देना। सो चलें यहाँ से टाँका दिखा के फिर यहाँ पे एक सूट का टाँका पीछे करके फिर हम लगा देंगे ऊपर से सिलाई। ये लग लेंगे चाक कट में, इसको कट कर देंगे और बकाया कपड़ा जो है वो कट कर देंगे। दिखाते हैं हम आपको सीधा करके। सो आप देखें, टाँका भी देखें। अब आस्तीन को बराबर करते हुए कफ को थोड़ा बीच से कट देंगे, ऐसे एक दूसरे को मिला बीच में से कट देंगे। वैसे दूसरा कफ है ये हम रखेंगे। ये जो कफ है हम आपको लगाना सिखाएंगे। सो यहाँ पर रख के एक दूसरे को मिलाकर यहाँ पर हम सिलाई लगाएंगे और आस्तीन और कफ को सीधा करते हुए सिलाई लगाते जाएंगे। सो ये थोड़ा आस्तीन बड़ी हो गई, सो हम इसे अंदर की तरह फोल्ड करेंगे। तो जितना फोल्ड हो सके उतना करेंगे। फिर दोनों को एक साथ मिलाते हुए देखेंगे यहाँ पे बराबर है, वहाँ से भी कैसे सिलाई लगाएंगे। सो देखें आस्तीन और कफ सीधा हो गए। सो मैं आपको दिखाएंगे। देखें आप, टाँका भी सीधा है एक करा और ये चाकपट्टी भी। फिर हम इसको अंदर की तरफ फोल्ड करेंगे। जो ये धागा है उसे हम खींचेंगे बाहर तो एक करा होगा। तो हम यहाँ पर सिलाई लगाएंगे ऊपर से यहाँ पर रखते हुए। ये देखें, आप देख सकते हैं यहाँ आस्तीन को सीधा करते हुए ऊपर से सिलाई लगा देंगे। नीचे से करते दिखा देंगे। तो सारा कुछ लगाते हुए आपको सिलाई फिर बाद में दिखाएंगे हम आपको। फिलहाल आप देखिए यहाँ से यहाँ से शुरू करेंगे और टाँका भी आप देख सकते हैं और यहाँ से कब तक सिलाई लगाते जाएंगे। बिल्कुल टाँका सिरे पे होगा। फिर हम यहाँ से रखाएंगे। फिर जो चाक पट्टी है जो हमने लगाई थी उसको सीधा करते हुए और धागे को सीधा करते हुए ऐसे ऊपर से सिलाई, फिर वहाँ पे सीधा करते हुए फिर हम कफ को सीधा करेंगे। ये कुछ आप देख सकते हैं, ये लग गया हमारा कफ। फिर यहाँ पे इसको टाँके को निकाल कर दोनों तारों से काट कर फिर जो ये धागा आखिर है वो दोनों से निकालेंगे बाहर। फिर इसको हम काट देते हैं और जो ये आखिरी में दो बचेंगे उसको हम गांठ दे देंगे 2-3 बार देंगे। फिर हमें इसे पका नहीं करना, पका करेंगे तो ये ठीक नहीं होगा ऐसे। ये देखिए, आप देख सकते हैं। फिर इसको काट देंगे, फिर यहाँ पे भी जो है काट देंगे और यहाँ से भी। चलो अब देखें, ये लग गया हमारा कफ बिल्कुल चाक पट्टी से भी बेहतरीन। अब आप दिखा लगे अभी आप देखें सिलाई बराबर है। और ये देखें चाक पट्टी हम आपको यहाँ से दिखाएंगे। देखें ये देखें। ओके, सो आपको पसंद आई ये वीडियो तो लाइक ज़रूर करना। मिलते हैं अगली वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।